48 घंटे लगातार हिनौतिया ग्राम में बारिश होने के कारण वहां के झोरे नाले हुए एक। जी हाँ, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं। हिनौतिया ग्राम में पानी लगातार 48 घंटे से गिरने के कारण वहां के झोरे नाले एक हो चुके हैं। इस कारण वहां के लोग अपनी पशुओं के लिए चारा नहीं ला पा रहे, क्योंकि उनके झोरे नाले एक हो चुके हैं।